ओडिशा पाई माड़ी आसुछि झड़ केंद्र गृह मंत्रालय पक्षरु एने सतर्कता जारी करा जायछि। उत्तर और पश्चिम भारत में भयंकर धूलीझड़ प्रबल वर्षा जोगु शताधिक लोकंकर मृत्यु पर सतर्क होई उठिछि गृह मंत्रालय। भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु सतर्कता सूचना जारी करा जायछि। मंत्रालय पक्षरु पुणी थरे एभली प्राकृतिक दुर्विपाकर पूर्वानुमान करा जायछि। गृह मंत्रालय पक्षरु जारी करा जायथिबा सतर्क सूचना रे कहा जायछि जे ओडिशा समेत उत्तर प्रदेश पश्चिमबंग और बिहार रे आसता 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा झड़ और कुआपथर वर्षा हेबार संभावना रही। एसहित वज्रपात हेबार मध्य आशंका अछि। उत्तर प्रदेश और राजस्थान रे पुणी थरे धूलीझड़ आशंका करा जाउछि। एपरिकी पवन वेग घंटा प्रति 100 रु अधिक रहिबा आशंका रही। सेपटे राजस्थान उत्तर प्रदेश आउ किछि राज्य रे आसीथिबा भयंकर धूलीझड़ और प्रबल वर्षा रे मृत्यु संख्या 124 को वृद्धि पाइछि। एमानक मध्यरु उत्तर प्रदेश रे 73, राजस्थान रे 35, तेलंगाना रे 8, उत्तराखंड रे 6 एवं पंजाब रे 2 जन रहिछन्ति। जो ओड्राफ अच्छी अन्य जो संस्था जो रही आम पाखे जहाँ अच्छे आम रेडीनेस रखीचु जदि कौन जगार घूर्णिझड़ है अप्रीतिकार परिस्थिति सृष्टि है गछ पछ पड़ रास्ता बंद हो गला घर द्वारा जदि किसी नष्ट हम ताले आम सांगे सांगे आम निश्चित आम कार्यानुष्ठान ग्रहण करूँ।